फ्रेंड्स, सो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं काइनेटिक थ्योरी ऑफ गैसेस मतलब केटीजी की महाराष्ट्र स्टेट बोर्ड के क्वेश्चन बैंक से 1 मार्क्स के लिए पूछे जाने वाले क्वेश्चंस। ओके, सो सी हियर, द फर्स्ट क्वेश्चन इज अंडर विच कंडीशन लॉ ऑफ बॉयल, चार्ल्स एंड गे लुसेक्स आर वैलिड, मीन्स वॉट आर द पर्टिकुलर कंडीशन वी हैव टू राइट दैट। This is for 1 mark, so you can write 1 or 2 conditions. So, what are the conditions? They are strictly valid for real gases. This is the first condition, that they are valid for the real gases. Only if the pressure of the gas is not too high. This is the second condition, pressure of the gas is not too high. And the temperature is not close to liquefaction temperature of the gas. गैस जिस टेम्परेचर पे लिक्विड में कन्वर्ट होता है उस टेम्परेचर के पास में टेम्परेचर नहीं होना चाहिए। सो दैट इज द थर्ड कंडीशन, नॉट टू बी क्लोज टू लिक्विफिकेशन टेम्परेचर ऑफ गैसेस। सो ये तीन कंडीशंस है, ये तीनों पे ये जो है वो फॉलो करेंगे। कौन कौन सी कंडीशन? कि दे मस्ट बी रियल, प्रेशर ऑफ द गैस इज नॉट टू हाई, एंड द टेम्परेचर इज नॉट क्लोज टू liquefaction temperature of gas. Second question, on what the values of A, R and T depend? Means coefficient of absorption, coefficient of reflection and coefficient of transmission. On what values these three are depending? In addition to material of the object, means this is the one of the condition ki material pe already depend hai, ye hame bataya gaya hai. Matlab ye chhod ke aapko dusra condition batana hai. ठीक है, ऑन विच द रेडिएशन इज इंसिडेंट, जिस मटेरियल पे रेडिएशन इंसिडेंट होता है उस मटेरियल का नेचर छोड़ के और किस वैल्यूज पे और या और किस फैक्टर पे ए आर टी का वैल्यू डिपेंड होता है। सो वेरी सिंपल, इट इज ऑन द वेवलेंथ ऑफ द इंसिडेंट रेडिएशन। इंसिडेंट रेडिएशन के वेवलेंथ पे ये ए आर ओ टी के वैल्यूज डिपेंड होंगे। ओके, सो दिस इज योर आंसर। नाउ द थर्ड क्वेश्चन इज हियर, why the temperature of all bodies remains constant at room temperature? At room temperature अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो हर एक बॉडी का जो टेम्परेचर है वो आपको सेम रूम टेम्परेचर जितना ही ऑब्जर्व होता है, तो ऐसा क्यों होता है? सो वन लाइन आंसर इज देयर ओनली, बिकॉज देयर रेट ऑफ इमिशन एंड रेट ऑफ एब्सॉर्प्शन आर सेम। ये किरचॉफ्स लॉ है कि जितना रेट ऑफ एब्सॉर्प्शन होता है उतना ही रेट ऑफ इमिशन होता है। सो यही रूम टेम्परेचर पे, रूम टेम्परेचर इज कंसिडर्ड एज अ कॉन्स्टेंट टेम्परेचर एंड हाउ मच हीट इज एब्सॉर्ब्ड दैट मच इज ओनली इमिटेड। दैट्स व्हाई वी विल फील दैट ऑल द बॉडीज आर हैविंग द सेम टेम्परेचर। ओके, सो दिस इज योर थर्ड क्वेश्चन। नाउ सी द फोर्थ, अबव व्हाट टेम्परेचर ऑल बॉडीज रेडिएट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस? So what is that temperature above which we will get the EM radiations, electromagnetic radiations? So that is 0 Kelvin. Above 0 Kelvin, that means what? 0 Kelvin means -273.15 degree Celsius. Above this temperature, every body will radiate the electromagnetic radiations. Okay? So these are your 4 questions. So we will move for the next. Next question, a problem. If the density of nitrogen is 1.25 kilogram per meter cube, density is given at a pressure of 10^5 Pascal, pressure also given. Find the root mean square velocity of nitrogen molecules. ठीक है, so ये दो given है, density and pressure P. So हमें CRMS या VRMS जिसे हम दोनों notation में represent कर सकते हैं वो find out करना है, RMS speed of the molecules. So we know that from pressure equation, the VRMS, that means the velocity, root mean square velocity, that is given by root of 3P divided by rho. Substitute the values, 3 into pressure is 10^5 divided by density 1.25. Everything is given in SI unit, so substitute as it is. When you solve this using the log table, you will get this answer, 489.89 meter per second. Next question, again it is a problem. Find the kinetic energy of 3 liter of a gas. Now it is given as a volume in liter, 3 liter of a gas.
at STP given standard pressure is this. Okay, so find the kinetic energy. हमें यहाँ पे kinetic energy find out करना है, volume और pressure given है. So see that for gases kinetic energy as we know that it is given by 3 by 2 PV. ठीक है, 3 by 2 NRT मतलब ही ideal gas के लिए PV is equals to NRT. So 3 by 2 PV आएगा. प्रेशर इज गिवन इन द क्वेश्चन, वॉल्यूम ऑल्सो गिवन इन द क्वेश्चन. ठीक है, ये सिंपल सा कैलकुलेशन है, इसे में हमें सिर्फ मल्टीप्लीकेशन करना पड़ेगा और हमें यहाँ पे डायरेक्ट आपका काइनेटिक एनर्जी का आंसर आएगा. देयर इज नो कन्वर्जन इन द यूनिट्स. लास्ट क्वेश्चन फॉर वन मार्क, डिटरमाइन द प्रेशर ऑफ नाइट्रोजन एट 0 डिग्री सेल्सियस. नाउ सी, प्रेशर फाइंड आउट करना है. इफ द डेंसिटी ऑफ नाइट्रोजन एट NTP इज दिस, डेंसिटी इज गिवन हियर. And RMS speed of molecule at NTP is 489 meter per second. Means यहाँ पे हमें pressure find out करना है, तो density और उसका RMS speed दिया है. ठीक है, first question में इसी में से pressure given था, density given था, RMS निकालना था. यहाँ पे density given है, RMS given है और pressure निकालना है. So same but only pressure का formula हम यहाँ पे use करेंगे as it is. प्रेशर इज इक्वल्स टू, एज वी नो दैट डायरेक्ट भी यूज कर सकते हैं, 1/3 रो इंटू वी आर एम एस स्क्वेयर, डेंसिटी इंटू आर एम एस वेलोसिटी का स्क्वेयर. सो डायरेक्ट वैल्यू सब्स्टिट्यूशन करना है यहाँ पे और सॉल्व करना है. सो दिस इज योर आंसर फॉर द प्रेशर ऑफ दिस नाइट्रोजन गैस. ओके, सो होप यू अंडरस्टैंड दिस कि एक मार्क्स के लिए आपको कितना अटेम्प्ट करना पड़ेगा और आंसर के लिए कौन सा फॉर्मूला चूज करना है. ठीक है, so hope you like it. If you like this, subscribe our channel, share it and like this video.